तो सो गाइस पार्ट 2 में आ गया है। देख सकते हैं जो मैंने इसको दिखाया थे पार्ट 1 में, जो काफ़ी मैंने दिक्कत हुआ था इसको निकालने में, बट नहीं निकल पा रहा था। ये वन वे है और इसे वन वे हम नया लेके आया हूँ। तो गाइस देख सकते हैं इसका MRP 6 से 10 रुपये MRP है और इसका पार्ट नंबर है। तो इसे हम ओपन करेंगे। यह देख सकते हैं फुल सेट इसमें दिया हुआ है और ये वाला देख सकते हैं ये पुराना वाला है और ये नया वाला है, जो कि इसमें इसका जो बूस्ट है स्प्रिंग रहता है पूरी तरह से ये ब्लॉक हो चुका है। तो मैंने कोशिश किया बट नहीं निकल रहा है, तो इसको हम चेंज कर दिया हूँ और नया लेके आया हूँ और इसी को हम इसमें सेट करेंगे। फिर आपको हम दिखाता हूँ बाइक स्टार्ट करके। तो पहले इसको हम सेट कर लेते हैं इसमें पूरा गोली छर्रा जो लगा हुआ है ऑलरेडी देख सकते हैं यहाँ पर। तो इसे हम 3 होल रहता है इसमें और तीनों में मैच करके इसको हम टाइट कर देते हैं यहाँ पर। इसमें 3 ठो एलंगी नॉट रहता है, इसे हम टाइट कर देंगे यहाँ से। पार्ट 1 में मैं काफ़ी इसको कोशिश किया था निकालने में बट नहीं निकल पा रहा, तभी मैं वो नया वन वे लेके आया हूँ और इसी को लगा दूंगा इसमें। रेट भी ज़्यादा नहीं है, 6 से 10 रुपया इसका रेट है, फुल सेट है। तो कुछ हम इस तरह से अच्छे से इसको हम टाइट कर देंगे। तो इसे हम अच्छे से हम टाइट कर देंगे ताकि खुले ना। तो गाइस देख रहे हैं मेरा जो फिटिंग हो चुका है। यहाँ जो छर्रे है यही छर्रे इसमें जो पकड़ता है, तब इसका क्या होता है जो मैग्नेट घुमाता है। यहाँ पर जो छर्रे देख रहे हैं, छर्रे और स्प्रिंग जो लगा हुआ है वो इसमें पकड़ता है तब इसको घुमाता है। तो इसे हम सेट करते हैं। मेरा पूरा रेडी हो चुका है यहाँ पर। उसके बाद ये लॉक देखना है और यहाँ पर हम जो होल है इसका मैच को इस तरह से कनेक्ट करके लगाना है। उसके बाद इसमें जो एक वाशल था ये वाशल लगा देंगे और 14 नंबर का जो होल खुला था इसको हम यहाँ पर टाइट कर देते हैं। तो इसको भी हम थोड़ा अच्छे से टाइट कर देंगे और यहाँ से प्लास्टर थोड़ा पकड़ देंगे इसमें। मैंने वन वे लगा चुका आप देख सकते हैं यहाँ पर, और ये मेरा पुराना वन वे है जो मैंने पार्ट 1 में काफ़ी कोशिश किया था इसको निकालने में बट नहीं निकल पाया। तो मैंने इसकी वन वे जो है नया लेके आए थे, जो कि इसका MRP है 6 से 10 रुपया है। तो इसे मैंने इसमें ऑलरेडी सेट कर चुका हूँ। फिर आपको मैं दिखाता हूँ सेल्फ मार के क्या मेरा ये मैग्नेट घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। तो मैं यहाँ से सेल्फ मारता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं सेल्फ घूम रहा है। मेरा जो ये वन वे था इसी का प्रॉब्लम का वजह से सेल्फ नहीं घूम रहा था, मैग्नेट नहीं घूम रहा था। सेल्फ का स्टार्टिंग का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छे लगेंगे, तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि और इस तरह का वीडियो आपका पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आता रहेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।